अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका होस्ट अपना शाहिद अली और आप अपना ही चैनल देख रहे हैं T4 टीच। दोस्तों, आज मैं आपके साथ जो एक थोड़ी इन्फॉर्मेशन शेयर करने जा रहा हूँ वो है हमारे जो ये कार्ड LCD LED के कार्ड आते हैं ना, जिनका ये मॉडल है आपका TR83 हो गया या TR85 हो गया ओल्ड मॉडल, जिनमें हमारा ये साउंड वाली एसी ये वाली लगी होती है, ये साउंड एसी। ठीक है, तो आज मैं इनके बारे में आपको थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन दूंगा। कुछ कार्ड ऐसे होते हैं जो हमारा साउंड छोड़ देते हैं। ठीक है, साउंड छोड़ने की बात क्या करते हैं, फिर हम लोग उसमें साउंड का एक अलग से जो मिलती है साउंड आईसी मिलती है अलग से 5 वोल्ट वाली, ये वाली ये लगाते हैं। ठीक है, तो कभी कभार ये साउंड ऐसी जो है ना थोड़ा बहुत इशू करती है, बग़ैर कोई चीज़ चलाए, वॉल्यूम वगैरह बग़ैर कोई चीज़ दिए भी, फिर भी जो है ना इसके LCD के जो स्पीकर है ना वहाँ से हमें थोड़ी बहुत आवाज़ महसूस होती है कि जो ना आवाज़ कोई चल रही है, लेकिन हालांकि LCD में कुछ भी नहीं लगा हुआ होता। तो इसके लिए फिर मैंने जो ना थोड़ा बहुत इसका जांच पड़ताल की, तो यहाँ पे आपको मैं दिखाना चाहता हूँ कि इसमें जो ये इसके टांगे हैं ना आईसी के, ठीक है, इसके ये जो इस साइड वाले हैं ये सारे हमारे जो ना अर्थ होते हैं। ठीक है, नेगेटिव हो गए, ये सारे नेगेटिव है। अब आ गए इस तरफ में से हमारा ये जो लास्ट कोने वाला ये वाला है, ये इसका एक ग्रेड है जहाँ से मेन आईसी से जो ना आवाज़ आता है। एक ये हो गया आपका लेफ़्ट और ये हो गया राइट, दो ये ग्रेड हैं आपके। ठीक है, उसके बाद फिर बीच में आ जाते हैं ये दो। इन दो में से फिर क्या होता है, यहाँ से आवाज़ जो ना निकलती है बाहर स्पीकर के लिए, लेकिन उसके बीच में ही कुछ कैपेसिटर वगैरह लगे हुए होते हैं। अगर आप यहाँ से डायरेक्ट आवाज़ निकालना चाहेंगे तो ये नहीं निकलेगी, यहाँ से लेंगे आवाज़ तो जो ना आपको बिल्कुल परफेक्ट आवाज़ निकलेगी। और उसके बाद फिर बीच में एक ग्राउंड आ जाता है। ग्राउंड के बाद फिर हमारे पास ये दो टांगे आ जाती हैं। इन दो में से एक ये जो आप देख रहे हैं ना ये वाली, ये जो अनेबल पिन है, इसकी आईसी की अनेबल पिन है, यानी यहाँ पे वोल्टेज आते हैं तकरीबन 5 वोल्ट, फ़र्ज कर लें 5 से 6 वोल्ट आते हैं। और ये जो आप टांग देख रहे हैं ना यहाँ पे इसके 12 वोल्ट आते हैं, ये हमारा इसका पॉजिटिव है। ठीक है, यहाँ पे 12 वोल्ट होते हैं और यहाँ पे 5 वोल्ट। तो हम मीटर से यहाँ पे अगर चेक करेंगे तो वो एक जो इसकी अनेबल पिन होती है ना, यहाँ पे हमें कोई वोल्ट नहीं मिलते हैं, जिसकी वजह से ये आईसी काम करना बंद कर देती है। और इसको अनेबल करने के लिए ये जो आप बीच में ये दो देख रहे हैं ना ये वाले, ये ट्रांजिस्टर लगे होते हैं जो इसको जो ना अनेबल करने के लिए, ये जीनियर लगा हुआ है जो 12 वोल्ट से फिर जीनियर 12 वोल्ट लेता है, 12 वोल्ट से फिर 5 वोल्ट बना के जो ना हमारा इस आईसी तक पहुंचाता है। फिर उसके बाद ये आईसी हमारी अनेबल होती है। तो हम लोग इसको जो ना अनेबल करने का तरीका ये भी है कि आप इसके ये जो आप देख रहे हैं ना 1 AM का ट्रांजिस्टर लगा हुआ है। ठीक है, इसकी ये वाली जो टांग देख रहे हैं ना आप, इसको इस ग्राउंड के साथ जो ना आप टच कर दें, आपस में ग्राउंड के साथ टच करेंगे तो ये आईसी जो ना खुद ही अनेबल हो जाएगी और यहाँ से वोल्टेज रिलीज़ कर देगी आपके अनेबल पिन के लिए। और दूसरा तरीका ये भी है कि आप इन दोनों टांगों को जो ना आपस में शोल्डिंग कर दें। शोल्डिंग करने के बाद ये आपकी ऐसी फिर भी जो ना चल जाएगी, काम करना स्टार्ट हो जाएगी और आपकी वॉल्यूम का जो मसला है वो हल हो जाएगा। और बाद औक़ात इसमें जो ना एक दूसरा मसला भी आता है कि हमारे आईसी बहुत ज़्यादा हीट होना शुरू हो जाती है। जब भी आप वॉल्यूम देते हैं, ये करते हैं, तो आवाज़ जब आप इसको हाथ लगाएंगे तो हाथ नहीं लगा सकेंगे, इतनी गर्म हो जाती है। उसकी वजह ये है कि आपका जो स्पीकर हैं वो स्पीकर जो है ना आपके, उनकी कोयल शॉर्ट हो जाती है, ख़राब हो जाती है, जिसकी वजह से आया कि वो वर्क तो करते हैं, काम करते हैं, लेकिन शॉर्ट होने की वजह से हमारी आईसी को बहुत ज़्यादा हीट करते हैं। और आईसी चलती है कुछ टाइम के लिए, चल के फिर उसके बाद आईसी भी जो ना अपना जवाब दे देती है और आईसी काम करना छोड़ देती है। तो इसका हल यही है। तो आज के लिए इतना ही था। मैंने सोचा आप दोस्तों के साथ ये थोड़ी इन्फॉर्मेशन शेयर कर दूं कि अगर आपके पास ऐसा मसला आता है तो आप इस दोनों टांगों को जो है ना आपस में, इन दोनों प्रो को आपस में शोल्डिंग कर दें, ये आईसी आपकी बिल्कुल ओके हो जाएगी, काम करना स्टार्ट कर देगी। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, दुआ में याद रखना। और जिसने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन की वीडियो में देता रहता हूँ। थोड़ा बहुत यार दुकान पे काम ज़्यादा होता है, इस वजह से मैं बिज़ी होता हूँ, जिसकी वजह से इन्फॉर्मेशन नहीं दे पाता। तो अल्लाह हाफ़िज़।